जय श्री राम दोस्तों, मेरे दर्शकों। आज मैं एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ जो एक समस्या जो है आजकल घर घर में देखी जाती है। इसको कहते हैं अस्थमा, दमा या सांस लेने में तकलीफ, या आपके लंग्स या फेफड़े कमज़ोर हो गए, आपको दिक्कत होती है, आपके प्रियजनों को दिक्कत होती है। तो आज मैं एक ऐसी काढ़ा आपके लिए लेकर आया हूँ जो बहुत ही आसान है, और आप इसको 10 मिनट में अपना प्रिपेयर कर लेंगे और इसको पीने से आपको बहुत फ़ायदा होगा। तुलसी को क्वीन ऑफ हर्ब्स बोला जाता है। इसी तुलसी से हम लोग जो है एक काढ़ा बनाएंगे, जिसकी विधि मैं अभी आपको समझाने जा रहा हूँ। आप 1 ग्लास पानी लीजिए, उसको किसी पैन में जो है गरम करने के लिए रख दीजिए। 8 से 10 पत्ती तुलसी की तोड़ के उसमें डाल दीजिए। आधा इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके घिस के उसमें डालिए, और 8 से 10 काली मिर्च हल्की सी कूट के उसमें डाल दीजिए, और इसको तब तक खौलने दीजिए जब तक पानी आधा ना रह जाए। अब जब वो आधा रह जाए पानी, तो गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए। इस पानी को जो है आप छान लीजिए, और इसमें 2 चीज़ें मिलानी बहुत इम्पोर्टेंट है। चुटकी भर काला नमक और आधा नींबू का रस। ये आप मिला के जब इस काढ़े को पिएंगे, तो आपके लंग्स में, फेफड़ों में जो भी कफ होगा, उसको वो धीरे धीरे जो है पिघला के बाहर निकालना शुरू कर देगा, और आपको जो है सांस लेने में बहुत जो आपको तकलीफ थी, वो अब आपकी कम होती जाएगी। आपके लंग्स जो है अपना मजबूत होते जाएंगे। आज की आज लोग इतना बिजी हैं कि शायद सुबह 5 मिनट निकालना उनके लिए संभव नहीं होता है। बट मैं यही बोलूँगा कि आप थोड़ा 5 मिनट पहले उठ जाइए, और ये क्रिया जो है करके अपने फेफड़ों को, लंग्स को अपना मजबूत करिए। और किसी किसी दिन अगर आप ये नहीं कर पाते हैं, तो एक और उपाय है। 5-6 तुलसी के पत्ते लीजिए, उसका रस निकाल लीजिए, और आधे चम्मच शहद में मिला के इसको जो है आप पी जाइए, हल्के से मतलब गुनगुने पानी के साथ। इसमें भी जो आपको फ़ायदा होगा वो अद्भुत होगा, और आपको बहुत आराम मिलेगा। अब मैं आपको बताता हूँ तुलसी के फ़ायदे क्या होते हैं। तुलसी जो है आपके 2 तरीके से काम करती है। एक तो वो आपकी भूख को अपना बढ़ाती है, और दूसरा आपके शरीर में जो भी इन्फेक्शन होता है उसको दूर करती है। लंग्स में इन्फेक्शन आता कैसे है? जब आप खाना खाते हैं और वो खाना ठीक से पचता नहीं है, तो टॉक्सिन्स क्रिएट होते हैं, और वो टॉक्सिन्स जो है धीरे धीरे लंग्स में आ जाते हैं, जिससे आपके लंग्स में इन्फेक्शन होने लगता है, और आपको ये सांस की प्रॉब्लम, बलगम की प्रॉब्लम, कफ की प्रॉब्लम, ये सब जो है होने लगती है। अब जिन लोग को अस्थमा है, उनको एलर्जी है सांस की नली में, उनको जल्दी जल्दी खांसी आना, सांस फूलना, ये सब होता है, उनके लिए एक नुस्खा मैं आपको अभी बताता हूँ। आपको अजवाइन, एक किचन में एक चीज़ पाई जाती है जिसको कहते हैं अजवाइन। ये अजवाइन जो है आप पानी में डालिए, पीना नहीं है, इसको खौलाना है,
और खौलाने के बाद इसकी स्टीम जो है वो आप जो है नाक के थ्रू लीजिए। ये आपके सांस की जो नलियां हैं जो सिकुड़ गई हैं या उसमें कहीं इन्फेक्शन हो गया है जिससे आपको दिक्कत होती है, उसको जो है ठीक करेगी और आपके लंग्स को भी अपना मजबूत करेगी। आप खुद देखेंगे कि अगर आप एक बार स्टीम लेंगे तो जो आपको प्रॉब्लम हो रही थी सांस फूलने की, वो आपको उसमें कितना आराम मिलेगा। तो ये उपाय आप लोग ज़रूर करिए। अब छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चे तो भाई ये सब उपाय आप चाहेंगे भी करना तो वो नहीं कर पाएंगे। तो उनके लिए एक आसान सा उपाय है कि सरसों के तेल में थोड़ा सा कपूर डालिए, हल्का सा गुनगुना कर लीजिए और उससे उनकी छाती में थोड़ा सा मालिश करिए और रीढ़ की हड्डी में भी थोड़ी सी मालिश करिए। उनको भी इस चीज़ से बहुत आराम मिलेगा, उनका कफ ठीक होगा, उनका जुकाम में उनको आराम मिलेगा, उनकी छाती थोड़ी खुलेगी। एक मैं मुद्रा आपको सिखाता हूँ, अगर ये मुद्रा आप रोज़ 5 मिनट करने लगेंगे तो आपके लंग्स को बहुत पावर मिलेगी और लंग्स के मसल्स को जो है बहुत रिलैक्सेशन मिलेगा। इसको इस तरीके से किया जाता है, अपने दोनों हाथ जो हैं आप 1 इंच की दूरी पे रख लीजिए। अब आपकी जो मिडिल फिंगर है, जो इसको मिडिल फिंगर बोला जाता है, दोनों हाथों के मिडिल फिंगर के नाखूनों को आप इस तरीके से जोड़ लीजिए और बाकी सारी उंगलियां स्ट्रेट रहेंगी। इसको जोड़ने के बाद जो है आप जो है सांस लीजिए और छोड़िए। ये मुद्रा आप जो है 5 मिनट कर लेंगे तो इससे फ़ायदा ये होगा कि आपकी जित लंग्स के जो भी इंद्रियां हैं, ब्रेन में जो सांस लेने की इंद्रियां हैं, वो सब एक्टिवेट हो जाएंगी और वो आपके मसल्स को, लंग्स के मसल्स को इतना रिलैक्स कर देंगी कि आपको सांस लेने में आसानी होने लगेगी। ये आपको 5 से 10 मिनट करना है। अगर आप जो है तकलीफ़ झेल रहे हैं, आपकी सांस फूल रही है, तो ये मुद्रा भी आप कर सकते हैं। ये वीडियो भी आज का टॉपिक मैंने ये इसलिए लिया क्योंकि इस तकलीफ़ से मेरी माँ और मेरी बहन भी थोड़े ग्रस्त हैं। तो मेरी माँ और मेरी बहन को ये वीडियो मैं ज़रूर मतलब भेजूँगा और उम्मीद करता हूँ कि वो मेरे बताए हुए इन नुस्ख़ों को जो है अपनाएंगी और उनको जो है फ़ायदा होगा। आज के लिए इतना ही। आपसे अनुरोध है कि मेरे इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है, लाइक कीजिए और उन लोगों तक पहुंचाइए जो लोग जो है इस तकलीफ़ से कष्ट झेल रहे हैं। और अगर आप ये अपने जीवन में अपनाते हैं तो 3-4 दिन बाद ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपको ये नुस्ख़ों से फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ। मुझे 100% उम्मीद है कि आपको फ़ायदा तो पक्का होने वाला है। धन्यवाद। जय हिंद।